हेलो गाइस, आई एम हितेश त्रिपाठी एंड दिस इज एडिटोरियल वीडियो फॉर प्रॉब्लम बी ग्रुप्स फ्रॉम एजुकेशनल कोड फोर्सेस राउंड 115 रिटन फॉर डिवीजन 2. सो एन स्टूडेंट्स अटेंडेड द फर्स्ट मीटिंग ऑफ द बर्लिन एसयू प्रोग्रामिंग कोर्स. एन इज इवन. ओके, ऑल स्टूडेंट्स विल बी डिवाइडेड इन टू ग्रुप्स. ओके, बिकॉज एन इज इवन सो वी कैन ओनली डिवाइड एन इंटू टू ग्रुप्स. ओके, ईच ग्रुप विल बी अटेंडिंग एग्जैक्टली वन लेसन ईच वीक ड्यूरिंग वन ऑफ द फाइव वर्किंग डेज, मंडे, ट्यूजडे, वेडनेसडे, थर्सडे एंड फ्राइडे. And the days chosen for the groups must be different. Furthermore, both the groups should contain same number of students. Okay, so these are some highlights in the question. Both the groups should contain same number of students. Each student has filled a survey in which they told which days of the week are convenient for them to attend the lesson and which are not. Okay, so har student ne apna convenience bata diya that on which days of the week they can attend the lesson on and on which days they cannot. Your task is to determine if it is possible to choose two different weekdays to schedule the lesson for the groups. Okay. The first group will attend the lesson on the first chosen day and the second group will attend the lesson on the second chosen day. And divide the students into two groups so that the groups have equal sizes. And for each student, the chosen lesson day for their group is convenient. Okay. So, simple sa task hai. Language can be little bit different for this question, but task is very easy. Theek hai? Why I am telling you? We have to simply check that whether there can be two different working days, two different weekdays, okay, to schedule the lesson for the group. Hame aise two different weekdays nikalne hai so that we can schedule the lessons for two groups so that this group is G1 and this group is G2, okay, and both the groups have equal number of boys or people or a student, equal number of student. Both the groups should have equal number of students. Okay, and obviously we are going to place students in this group only if for some day, suppose for this group we chose Friday, okay, and for this group we chose Thursday. Okay, so we will place some student in this group only if that day is convenient for some student to attend the lesson. Okay, fine. Now let's just check the constraint. Total number of students can be 10 raised 3. Okay, suppose maine kya kiya, I have to find out two different working days. Okay, so I can loop in all total 5 days, or I can check all the combinations of two days, like Monday, Tuesday, Monday and Wednesday, then Monday, then Thursday, then Monday, Friday. ठीक है, फिर मैं Tuesday का combination check कर सकता हूँ Monday के साथ. इस तरह करके मैं सारे के सारे combinations check कर सकता हूँ of two different working days. Okay, after that मुझे exactly two different working days में find out क्या करना है, that two different working days, suppose this working day is A and this working day is B, I have to simply check how many boys, कितने बॉयज के लिए इज कन्वीनियंट टू अटेंड द लेसन इन ए, कितने बॉयज के लिए इट इज़ कन्वीनियंट टू अटेंड द लेसन इन बी. ठीक है, एंड इफ ये एन बाई टू है एंड ये भी एन बाई टू है, ठीक है, वी कैन सिंपली आउटपुट आंसर एज येस, दैट येस हम ए और बी के कॉम्बिनेशन को पास कर सकते हैं. एंड वी हैव टू सिंपली प्रिंट येस और नो for the solution. So we will simply print yes, that we have some pair of two different working days in which we can place all the students, all total n students. Okay, and second case kya ho sakta hai, suppose maine ek combination liya, I have took a combination a and b, theek hai, aur maine convenience nikali students ki, suppose isme total number of convenient students c the, isme total number of convenient jinke liye b convenient tha wo d the, theek hai, still C plus D n के इक्वल नहीं हो रहा, डज नॉट इज इक्वल्स टू n है. इट मीन्स कुछ स्टूडेंट्स ऐसे हैं, सम स्टूडेंट्स आर रिमेनिंग, फॉर दोज स्टूडेंट्स नीदर A डे इज कन्वीनियंट नीदर B डे इज कन्वीनियंट. इन दैट केस ऑब्वियसली वी आर नॉट गोइंग टू चूज दिस पेयर ऑफ टू वर्किंग डेज. ओके, तो अगर A और B डे में कोई भी ऐसा स्टूडेंट होगा जिसके लिए ये बोथ डेज कन्वीनियंट नहीं है, इन दैट केस आंसर विल बी नो, अदरवाइज वी विल सिंपली चेक
जो मेरे सी का काउंट है और डी का काउंट है अगर ग्रेटर देन या इक्वल्स टू एन बाई टू है, ठीक है। वाई ग्रेटर देन एन बाई टू? बिकॉज देयर कैन बी सम स्टूडेंट्स जिनको ए और बी दोनों कन्वीनियंस हैं, तो हम वो वाला केस भी कंसिडर सी और डी में कर लेंगे, दैट इज़ नॉट अ इशू, ठीक है। बट जो सी और डी की वैल्यू है वो मिनिमम कितनी होनी चाहिए? एन बाई टू, मिनिमम एन बाई टू होनी चाहिए, ओनली देन हम दोनों ग्रुप्स में इक्वल इक्वल नंबर स्टूडेंट्स दे पाएंगे। ओके, सो दिस इज द केस, बहुत ईजी सा क्वेश्चन था। लेट मी शो यू द कोड फॉर दिस क्वेश्चन। आई सिंपली टुक ऑल द इनपुट्स, वैल्यू ऑफ एन, देन वैल्यू ऑफ कंप्लीट दैट टू डी एरे। ओके, मैंने सिंपली आंसर को इनिशियलाइज कर दिया येस से, दैट राइट नाउ आई एम सपोजिंग कि अभी कोई ऐसे दो कन्वीनियंट डेज नहीं है। देन आई सिंपली चेक्ड ऑन ऑल पॉसिबल पेयर्स ऑफ टू डिफरेंट वर्किंग डेज। मैंने एक कंस्ट्रेंट लगाया दैट आई डज नॉट इज इक्वल्स टू जे, इट मीन्स द डेज शुड बी डिफरेंट। मैंने डे वन लिया आई, डे टू लिया जे, एंड मैंने तीन वेरिएबल ले लिया, दैट इज सी वन, सी टू एंड सी। इन सी आई विल सिंपली काउंट दोज स्टूडेंट्स जिनके लिए नीदर डे वन कन्वीनियंट है नीदर डे टू कन्वीनियंट है। ओके, तो आई विल सिंपली इटरेट इन ऑल द स्टूडेंट्स। इफ ये वाले केस देखो, इफ डे वन इज ऑल्सो जीरो एंड डे टू इज ऑल्सो जीरो, सो आई विल सिंपली इंक्रीज सी। अदरवाइज अगर डे वन कन्वीनियंट है आई विल सिंपली इंक्रीज सी वन एंड सी टू, ठीक है। अकॉर्डिंगली एट द एंड वी विल सिंपली चेक इफ सी इज इक्वल्स टू जीरो, दैट मीन्स सारे के सारे स्टूडेंट्स के लिए या तो ए कन्वीनियंट है या तो बी कन्वीनियंट है, ठीक है, दैट इज डे वन एंड डे टू। एंड सी वन मस्ट बी ग्रेटर देन और इक्वल्स टू एन बाई टू एंड सी टू मस्ट बी ग्रेटर देन और इक्वल्स टू एन बाई टू, मीन्स वी कैन ऑलवेज मेक टू ग्रुप्स ऑफ साइज एन बाई टू एंड एन बाई टू। आई विल सिंपली मेक माई आंसर येस एंड आई विल ब्रेक फ्रॉम हेयर बिकॉज मुझे बस येस और नो प्रिंट कराना था, एंड आई विल इफ आंसर इज येस आई विल ऑल्सो ब्रेक फ्रॉम द आउटर लूप सिंपली। ओके, एंड एट द एंड आई विल सिंपली प्रिंट आंसर, इफ कन्वीनियंस होगी तो येस, अदरवाइज नो। सो थैंक यू गाइज फॉर वॉचिंग दिस वीडियो, इफ यू स्टिल हैव एनी डाउट यू कैन आस्क मी इन कॉमेंट सेक्शन।